बिहार के कई इलाके बाढ़ के पानी में डूबे हुए हैं। ऐसे ही एक इलाके में हालात का जायजा लेने पहुंचे इंडिया टीवी संवाददाता प्रशांत झा। भागलपुर के नया टोल में जब इंडिया टीवी की टीम पहुंची तो वहां के लोगों ने बताया कि वो 5 दिन से 5 फीट पानी में डूबे हुए हैं। हम अभी नौगछिया के ये नया टोला में हैं। हम आपको दिखाना चाहते हैं कि कितना पानी है यहाँ पर। हमारे साथ लोग भी हैं। हम लोगों के दर्द हाल जानने के लिए पानी के अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक यहाँ पर सरकारी कोई व्यवस्था नहीं आई है। आप देख सकते हैं कि हमारे कमर से ऊपर ये पानी है और ये पानी लगातार बढ़ता जा रहा है यहाँ पर। और लोगों का जो स्थिति है इस पूरे इलाके में, जो लोग हैं वो सारे लोग यहाँ पर इसी तरह ये प्रलय की स्थिति है यहाँ पर। आप देख सकते हैं कि हमारे ये कमर से ऊपर बिल्कुल मेरे सीने के ऊपर ये पानी है और गला तक ये पानी है। हमारे साथ ये लोग हैं। बताइए ये कब से ये हालत है? ये 4-5 रोज से 5 रोज से 5 रोज से सर है। और सब लोग ऐसे ही इसमें रह रहे हैं। हाँ, एसडीओ के कारण से ये मोहल्ला डूबा। क्यों? ये जो 2 ठो भमरा अगर यदि मून देता ने तो नहीं डूबता है। कह रहे, आप बताइए कि कब से ये पानी है यहाँ? सर 5 दिन से ऊपर हो गया। 5 फीट 5 इंच पानी है। आप कहाँ जा रहे हैं? हम जा रहे हैं रोड पर। क्या अब यही स्थिति है यहाँ पर? 5 दिन से यही स्थिति है। 5-6 दिन से यही मोहल्ला घर है इसका, एक मोहल्ला है सर। और आप पूरे स्थिति को दिखाना चाहेंगे और ये बताओ कि ये कब से ये स्थिति है? 27 तारीख से ये स्थिति है। 27 तारीख से स्थिति है। बहुत 5 फीट 5 इंच से 10 दिन से बोल दो। और जो आप ये देख रहे थे, कैमरामैन विनोद कुमार के साथ प्रशांत झा, इंडिया टीवी, नौगछिया।